हाय एवरीवन, हम सबके मन में एसी को लेकर के एक सवाल आता है कि एसी को कितनी डिग्री में चलाएं जिससे रूम में अच्छी ठंडक भी बनी रहे और बिजली का बिल भी कम आए। मान लीजिए आपके पास 1.5 टन 5 स्टार रेटिंग की विंडो एसी है। आइए अब देखते हैं कि उसी एसी को 18 डिग्री और 24 डिग्री में चलाने से बिजली के बिल में क्या फर्क पड़ेगा। 18 डिग्री में चलाने से एनर्जी कंजम्पशन होगा 13 किलोवाट आवर पर डे और 24 डिग्री में चलाने से एनर्जी कंजम्पशन होगा 9 किलोवाट आवर पर डे। अब मान लीजिए आप डेली 10 घंटे एसी को चलाते हैं और आप दिल्ली जैसे शहर में रह रहे हैं जहां इलेक्ट्रिसिटी रेट 6.5 रुपीज पर यूनिट है, तो 18 डिग्री में एसी चलाने से मंथली बिल आएगा 2535 रुपए। वहीं 24 डिग्री में एसी को चलाने से मंथली बिल आएगा 1755 रुपए। तो 24 डिग्री में एसी चलाने से मंथली 780 रुपए की आपकी बचत होगी। वहीं ईयरली बचत की बात करें तो ये बढ़कर हो जाएगी 9360 रुपए। तो साथियों, 24 डिग्री में भी एसी चलाने से आपके रूम में पर्याप्त ठंडक बनी रहेगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।